The Nightingale and the Rose. Plot. The story begins with the description of a student's deep love for the daughter of professor. The student needs a red rose in order to dance with his love. Due to cold weather, no red rose is found in his garden. ये स्टोरी स्टार्ट होती है एक स्टूडेंट्स की गहरी मोहब्बत को जो एक्सप्लेन करती है। स्टूडेंट जो है वो अपने लव के साथ डांस करने के लिए उसको रेड रोज़ की ज़रूरत होती है, जो कि सर्द मौसम की वजह से उसको गार्डन में नहीं मिलता। A nightingale witnessed the entire situation and decided to bring a red rose for a student. The bird is ready to sacrifice her life for the student as she takes him a true lover. Nightingale succeeds to create a red rose at the cost of her life. नाइटिंगेल जो है वो इस सारी सिचुएशन का जो है वो जायज़ा लेती है और स्टूडेंट के लिए रेड रोज़ लाने का फ़ैसला करती है। ये बर्ड जो है वो स्टूडेंट के लिए अपनी जान की कुर्बानी देने के लिए भी तैयार है, क्योंकि वो उसे एक ट्रू लवर यानी सच्चा आशिक बनाना चाहती है और इसके लिए अपनी जान की कीमत पर भी वो रेड रोज़ लाने में कामयाब हो जाती है। Ironically, student turns to be a bad example of lover. He throws the rose into the street where it falls into the gutter. सतम ज़रीफ़ी तो ये है कि जब स्टूडेंट्स एक आशिक की बुरी मिसाल बन जाता है तो वो रेड रोज़ को जो है वो गली में फेंक देता है, जहाँ वो गटर में गिर जाता है। Theme. The passion of Nightingale reflects the deep theme. It means art for art's sake. It also shows wild aestheticism in its ongoing conflict with utilitarianism. The theme of love is demonstrated through Nightingale, that how one would sacrifice one's life in order to make another happy. नाइटिंगेल का ये जज्बा गहरे थीम की अक्कासी करता है, यानी कि फ़न बराए फ़न, और ये वाइल्ड के जमालियात को उसकी अफादत पसंदी के साथ जारी तनाज़े में भी ज़ाहिर करता है। मोहब्बत के थीम को नाइटिंगेल के ज़रिए दिखाया गया है कि किस तरह कोई दूसरे को खुश करने के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर सकता है। Characterization. The character of the nightingale is portrayed as a caring and affectionate one. The nightingale tries to assist the boy in acquiring a red rose from various rose trees. Not only does she sacrifice her own life for the one thing she thinks is important, but she also truly understands what love actually is. नाइटिंगेल के किरदार को देखभाल करने वाले और प्यार करने वाले के तौर पर पेश किया गया है, और नाइटिंगेल मुख्तलिफ गुलाबों के दरख्तों से रेड रोज़ हासिल करने में लड़के की मदद की कोशिश करता है। वो न सिर्फ एक चीज़ के लिए अपनी जान कुर्बान करती है जिसे वो अहम समझती है, बल्कि वो ये भी समझती है कि रियल में मोहब्बत क्या है। The author portrays the character of the student as a romantic and passionate one. He is desperate to dance with his beloved. His passion moves the nightingale to sacrifice her life. Ironically, his passion proves timely, and the life of the nightingale is wasted in vain. ऑथर ने जो है वो स्टूडेंट के किरदार को एक रोमांटिक और पुरजोश किरदार के तौर पर पेश किया है, और वो अपने महबूब के साथ डांस करने के लिए बहुत बेचैन है। उसका जज्बा नाइटिंगेल को अपनी जान कुर्बान करने पर मजबूर तो करता है, मगर सतम ज़रीफ़ी ये है कि उसका जज्बा बरवक्त साबित होता है और नाइटिंगेल की ज़िंदगी बेकार में ही ज़ाया हो जाती है। The characters in this tale react to each other differently. The human characters seem to act selfishly and ungratefully towards each other, whereas the other characters such as the nightingale and the rose tree are very thoughtful and kind towards everyone. इस कहानी के किरदार एक दूसरे से डिफरेंट रद्द अमल का इजहार करते हैं। इंसानी किरदार खुद गर्जी और एक दूसरे की नाशुक्री करते नज़र आते हैं, जबकि दीगर
कैरेक्टर्स जैसे कि नाइटिंगेल और रोस्ट्री हर एक के साथ बहुत सोच समझकर और बहुत मेहरबान हैं। Symbolism and Imagery. Nightingale, a truthful, devoted pursuer love, who dares to sacrifice his own precious life. Red Rose, true love which need constant nourishment of passion of the lovers. Student, not a true lover, ignorant of love, not persistent in pursuing love. नाइटिंगेल जो है वो एक सच्चा वक्त मोहब्बत का ताक़ुब करने वाला, जो अपनी कीमती जान कुर्बान करने की बहुत हिम्मत करता है। रेड रोज़ एक सच्ची मोहब्बत जिसको जज्बों की मुस्तकिल परवरिश की ज़रूरत होती है, मोहब्बत करने वालों की। स्टूडेंट जो है वो एक ट्रू लवर नहीं है, मोहब्बत से नावाकिफ़ है, मोहब्बत के हसूल में साबित कदम नहीं है। Lizard, butterfly, daisy, cynic. People who see little or no good in anything and who have no belief in human progress. They show this by sneering and being contemptuous. Moon, oak, tree, sensitive. Having actual mental or emotional sensibility, aware of and responsive to the feelings of others. इसमें जो है लिजर्ड, बटरफ्लाई और डेज़ी जो हैं वो एक साइनिक करैक्टर्स के तौर पर पेश किए गए हैं। वो लोग जो किसी चीज़ में बहुत कम या कोई अच्छाई नहीं देखते और जो इंसान की तरक्की पर यकीन नहीं रखते, वो इसे तानाज़नी और नफ़रत से देखते हैं। जबकि चांद और जो ओक ट्री है वो एक सेंसिटिव करैक्टर हैं, जो शदीद ज़हनी या जज्बाती हसास रखते हैं, जो दूसरों के जज्बात से आगाह और उसके जो हैं रिस्पॉन्सिव होते हैं। लैंग्वेज. The style of the language that Oscar Wilde applied is tactful in The Nightingale and the Rose. It is a brilliant example of achieving that delicate harmony between the language and his own artistic view. A lot of old-fashioned or archaic words are used. The syntax Oscar Wilde uses is also very fairy tale-like and poetic. ऑस्कर वाइल्ड ने जो ज़बान इस्तेमाल की है, इसका अंदाज़ दी नाइटिंगेल और दी रोज़ में हिकमत से भरपूर है। ये लैंग्वेज और उसकी अपनी फ़नी नुक्ते नज़र के दरमियान नाजुक हम आहंगी को हासिल करने की एक रोशन मिसाल है। बहुत सारे पुराने ज़माने के ये कदीम अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, नहव ऑस्कर वाइल्ड इस्तेमाल करता है, और भी बहुत परियों की कहानियों की तरह ये भी एक पोइटिक है। Activity is to underline the elements that express a comparison. His hair is dark as the hyacinth blossom. His lips are white as the rose of his desire. Passion has made his face like pale ivory. Love is more precious than emeralds. It is dearer than fine opals. ये जो आपको लाइंस दी गई हैं, इनको अंडरलाइन करना है जहाँ पर आपको कंपैरिजन ज़ाहिर हो रहा है। हिज हेयर कंपैरिजन हो रहे हैं ब्लॉसम से, हाइसिंस ब्लॉसम से। लिप्स जो हैं वो हो रहे हैं आपके रोज़ से, और पैशन जो है वो हो रहा है पेल आइवरी से। लव जो है वो इमरल्ड से, और डीरर जो हो रहा है वो फाइन ऑपल से। इसका मीनिंग है कि इसके बाल जो हैं वो बहुत गहरे हैं, गहरे फूलों की तरह। इसके लिप्स जो हैं, यानी कि इसके होंठ जो हैं वो एक ख्वाहिश के गुलाब की तरह सुर्ख हैं। इसका जो जज्बा है वो, इसका जज्बे से जो इसका चेहरा है वो हाथी के दांत जैसा है, और इसका जो प्यार है वो एक एमरल्ड्स मीन्स कीमती पत्थर उस जैसा है, और डीरर मीन इसको अजीज़ है एक कीमती पत्थर वाइट पत्थर से। अगर आप असाइनमेंट सॉल्यूशन फ़ाइल चाहते हैं तो मेरे FB पेज पर विज़िट करें या फिर अपना व्हाट्सएप नंबर कमेंट्स में छोड़ दें। सेम डेट पर मैं उसकी वीडियो जो है अपने चैनल पर अपलोड कर दूंगी और आप अपना असाइनमेंट आसानी से सॉल्व कर सकेंगे।